एक तो जो कपालभाति करते हैं उनको गैस नहीं बनती, नहीं तो सुबह से शाम तक पीछे पटाखे छोड़ते रहते हैं। जो कपालभाति करेंगे उनको किसी भी प्रकार की आयरन की, कैल्शियम की, प्रोटीन की, विटामिन ए, बी, सी, डी, B12 कोई भी प्रकार की डेफिशिएंसी नहीं होगी। ये बड़ी बात कह रहा हूं। तो जो कपालभाति करेंगे उनको गैस, उनको कॉन्स्टिपेशन, हाँ